नमस्कार, आप सभी का स्वागत है एनडीटीवी राजस्थान पर और मैं हूं आपके साथ शुभेंदु सिंह। आप देख रहे हैं ग्राउंड रिपोर्ट। खांसी का सिरप पीने से सीकर में एक और भरतपुर में 2 बच्चों की मौत हुई। कुल 3 बच्चों की मौत के बाद राजस्थान सरकार ने कैसन्स फार्मा की सारी दवाओं की जांच के आदेश दे दिए और अब कैसन्स फार्मा के कफ सिरप को क्लीन चिट मिल चुकी है। सरकार ये बात मानने को तैयार नहीं कि भरतपुर के बच्चों की मौत कफ सिरप से हुई है और वहीं भरतपुर में मृतक बच्चे सम्राट के परिजनों का कहना है कि डॉक्टर के परामर्श पर ही सिरप बच्चों को पिलाई गई, फिर तबियत बिगड़ने के बाद ही उनकी मौत हुई। जो सिरप बच्चों को पिलाई गई उस दवा की कंपोनेंट को लेकर ड्रग कंट्रोलर का कहना है कि डीजीएचएस की गाइडलाइन के मुताबिक ये दवाई 4 साल से कम उम्र के बच्चों को नहीं दी जानी चाहिए। बच्चों में इसके कुछ साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं। भरतपुर में बच्चे की मौत को लेकर उनके परिजनों ने क्या कुछ कहा है, जरा वो आपको सुनवाते हैं। खांसी के सिरप से भरतपुर में 2 साल के बच्चे सम्राट की भी मौत हो गई थी। मलाह गांव में सम्राट की मौत को लेकर उनकी माता ज्योति का कहना है कि उनके द्वारा अपनी मर्जी से ये सिरप नहीं ली गई, बल्कि गांव के ही उप स्वास्थ्य केंद्र पर कार्यरत सीएचओ वैशाली के द्वारा 18 सितंबर को 3 बच्चों को 3 खांसी की सिरप दी गई थी। सीएचओ के परामर्श के बाद ही उन्हें खांसी की सिरप दी गई थी। उसके बाद ही तीनों बच्चों की तबीयत बिगड़ी। 2 बच्चे विराट और साक्षी को उल्टी हो जाने के कारण उनकी जान बच गई, बल्कि सम्राट को होश नहीं आया। जयपुर रेफर करने के बाद 22 सितंबर को उसकी मौत हो गई। जब मीडिया पर सिरप को लेकर खबर सामने आई तो उन्हें पता चला कि ये वही सिरप थी जिसके चलते उनके बेटे की जान गई है। भरतपुर जिले के गांव मलाई में मौजूद हूं और 2 वर्षीय सम्राट की मौत का मामला सामने आया था। परिजनों का दावा है कि खांसी की सिरप पिलाई गई थी, उसके बाद सम्राट की मौत हुई है। जैसा कि कहा जा रहा है कि सिरप से मौत नहीं हुई है, लेकिन मेरे साथ में परिजन है, आइए उनसे बात कर लेते हैं। क्या नाम है आपका? ज्योति। क्या हुआ था? आपके बच्चे को क्या शिकायत थी? खांसी जुकाम की शिकायत थी और मैं डिस्पेंसरी पे से खांसी की सिरप लेके आई थी, ये वाली। और जैसे कहा जा रहा है कि सीसी से कोई मौत नहीं हुई है। नहीं, अगर सीसी से नहीं होती तो ये तीनों बच्चों को क्यों होती एक साथ? और भी साथ में है जो और लेके आए, उनके साथ क्यों हुई ये सब? कि कौन था वहाँ, किसने दवाई दी थी? ये वैशाली थी एक। यही आपके जो हाथ में यही सिरप थी? हाँ, यही सिरप थी। ये 3 सिरप दी थी मेरे को। अब बताया गया था कि कितना देना है बच्चों को? बड़े बड़े बच्चे थे जो उनको 5 ml बताई थी और छोटा है जो उसको 2.5 ml। फिर आपने याद दी थी बच्चे को? हाँ, घर पे आके दी थी। उसके बाद तबीयत बिगड़ी? हाँ। जैसा कि दावा किया जा रहा है कि ये सिरप नहीं, हमारे पास है ही नहीं, तो आपको ये गांव के सरकारी अस्पताल से दी गई थी? ये डिस्पेंसरी पे से दी गई थी और हमारे साथ में और भी लेके आए थे गांव के। आप क्या संदेश देंगी आप लोग सरकार को, या जो आपको झूठा ठहरा रहा है? हमें तो कुछ मिल रहा नहीं है इस सीसी से, हमारा तो बच्चा भी गया। अब भले ही सरकार या मेडिकल विभाग कुछ भी कहे, लेकिन अब तक मिली जानकारी के मुताबिक उप स्वास्थ्य केंद्र से यही सिरप दी गई थी और इसी से बच्चे की मौत हुई है। उनके द्वारा परामर्श के बाद ही ये सिरप बच्चों को पिलाई गई थी। मृतक सम्राट की पड़ोसी ने भी इस बात की तस्दीक की। क्या नाम है आपका? मेरा नाम शशि है। आप इनके साथ गई? हाँ जी, गई थी। क्या दिखाने गए थे आप बच्चे को? हम खांसी जुकाम दिखाने गए थे तो 3 सिरप दी थी और 6 गोली दी थी। तो ये सिरप पे बाद आई तो बच्चा 2.5 ml पिवाई थी इसमें से तीनों बच्चा को। तो बच्चा सोते की सोते धरे रह गए, 2 ने तो उल्टी कर दी और एक धरे की धरा रह गया हमारा बच्चा। जैसा कि कहा जा रहा है कि हमारे द्वारा ये सिरप नहीं दी गई हाँ, है। यही सिरप है और मैं भी सिरप लेने भी गई जी, मगर अपने बच्चा को नहीं दी थी मैंने। जिन दिन इनको बच्चा की तबीयत ज्यादा खराब हुई तो इन्हें मेरे को फोन करके बताया कि चाची बिन दवाई को मत देना, मेरे बच्चे की तबीयत ज्यादा खराब हो गई इस चीज से। क्या कहेंगे? जैसा कहा जा रहा है कि सिरप से मौत नहीं हुई है, हमारे द्वारा सिरप नहीं दी गई है। सिरप से मौत हुई गई है। जुकाम खांसी की सिरप दी थी और वापते लाए से वापते डिस्पेंसरी पे से, और यही सिरप है जो मेरे हाथ में लग रही है जे। तो मेरे बच्चा को 2.5 ml दी है, 5-5 ml बड़े को दी है। सेवर सीएससी MOIIC प्रभारी डॉक्टर अमित कुमार ने बताया कि मलाह गांव में उप स्वास्थ्य केंद्र पर कार्यरत सीएचओ वैशाली ने 21 सितंबर को लिखित में अवगत कराया कि गांव के 3 बच्चे सम्राट, विराट, साक्षी खांसी जुकाम की शिकायत पर दिखाने आए थे।
उनके द्वारा खांसी की सिरप दी गई। बच्चों के परिजनों ने बताया कि उल्टी, बेहोशी और चक्कर की शिकायत हुई है। तीनों बच्चों को जनाना अस्पताल लेकर जाया गया। इनमें से 2 बच्चे तो ठीक हो गए, लेकिन एक बच्चे की हालत गंभीर हो गई। उसके बाद उसे जयपुर रेफर कर दिया गया। इनमें से एक बच्चे की मौत के बाद 23 सितंबर को उच्च अधिकारियों को इस सिरप के बारे में बताया गया और उसके बाद सिरप के वितरण पर रोक लगा दी गई। जी ऐसा हुआ है कि 21 तारीख को मेरे पास जो CHO वैशाली है, उन्होंने मेरे को लिखित में लेटर दिया था कि कुछ बच्चे यहाँ दिखाने के लिए आए थे मलाह पे, तो उनको जुकाम, खांसी या ऐसे कुछ शिकायत थी। तो उन्होंने क्या वैशाली CHO ने उनको क्या सिरप दे दी थी, साथ में दे दी थी। तो उन सिरप देने के बाद उनकी परिवारजनों ने और हमारी आशा भी है, उसको बोला कि सिस्टर ये अब जो सिरप पीते हैं इससे हमारे बच्चों को जुकाम तो ऑलरेडी है ही उनके, लेकिन वॉमिटिंग वगैरह, बेहोशी, चक्कर आते हैं। अब वो उन्होंने आशा ने बताया कि उन बच्चों को वो दोपहर बाद शाम को वो हॉस्पिटल गए थे जनाना के अंदर, 3 बच्चों को लेके गए थे, जिसमें क्या है 2 बच्चे तो थे, एक बच्चे को उन्होंने रेफर कर दिया जयपुर के लिए। 2 साल के बच्चे की मौत के बाद से परिजनों में भी आक्रोश है। उन्होंने इस बात से साफ इनकार किया है कि ये सिरप उन्होंने खुद ही ली थी, बल्कि ये सिरप उन्होंने उप स्वास्थ्य केंद्र पर कार्यरत CHO के परामर्श के बाद ही ली। इस मामले पर डॉक्टर अमित सिंह ने भी ये माना है कि ये परामर्श के बाद ही सिरप ली गई थी, उसके बाद ही बच्चों की तबीयत बिगड़ी। 2 वर्षीय सम्राट की इसी सिरप से मौत हुई थी, परिजनों का दावा है। और इनका कहना है कि जो लोग कह रहे हैं कि हमारे पास ये सिरप नहीं थी, हमारे द्वारा नहीं दी गई है, लेकिन परिजनों का यही कहना है कि यही सिरप दी गई थी। जो उप स्वास्थ्य केंद्र है मलाई गांव का, वहां से 3 सिरप दी गई थी और उनके पड़ोसी भी साथ में मौजूद थे जो दी गई थी। और इनका यही कहना है कि उप स्वास्थ्य केंद्र से कुछ स्टाफ भी आया था, इनसे डॉक्यूमेंट मांगे जा रहे हैं और इन पर एक कोरे कागज पर साइन करने के लिए भी बोला गया है। भरतपुर से NDTV के लिए ललितेश कुशवाहा।